Hello friends, this is Arpita Nath and welcome back to my channel My Life My Happiness। ठंड जा रही है और गर्मियाँ आ रही है और यही वो पीक पॉइंट होता है जब बड़ों से लेकर छोटों तक सबको कफ और कोल्ड हो जाता है। हम तो है बड़े, हम तो चाहे काढ़ा पी लें या फिर दवाइयाँ खा लें हमारे कफ कोल्ड ठीक हो जाएगी। बट बच्चों का क्या, बच्चों को भी हम दवाइयाँ देते हैं, लेकिन हम लोग कोशिश यही करते हैं कि उनको दवाइयाँ हम थोड़ी देर बाद दें। हम घरेलू उपचारों के थ्रू, घरेलू नुस्खों के थ्रू उनको ठीक करने की कोशिश करते हैं, लेकिन 1 या 2 दिन तक ही हमें ये उपचारों को फॉलो करना चाहिए। अगर 1 2 दिन में वो ठीक ना हो तो फिर हमें दवाइयों को फॉलो करना चाहिए, दवाइयों की हेल्प लेनी चाहिए और वो भी डॉक्टर से पूछकर। आज के इस ब्लॉग में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि कुछ घरेलू उपचार, कुछ घरेलू नुस्खे जो कि कफ और कोल्ड को भगाने के लिए हेल्प करते हैं। कई तरह के घरेलू उपचार होते हैं, कई तरह के होते हैं और उनमें से कुछ लाभदायक भी होते हैं और कभी कभी कुछ लाभदायक नहीं होते बल्कि नुकसान करके जाते हैं। लेकिन मैं आपको कुछ ऐसे नुस्खे बताने जा रही हूँ जो कि नुकसान, अगर लाभ ना करे तो हानि भी नहीं पहुँचाएंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमें इन नुस्खों को, इन उपचारों को 2 या 3 दिन तक ही फॉलो करना चाहिए। अगर तब भी हमें लाभ नहीं हो रहा है, कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो फिर हम उस बीमारी को रोक कर ना रखें, ताकि ये ना हो कि उन उपचारों के ऊपर डिपेंड होकर हम बैठे रहे और बीमारी और ज़्यादा फैल जाए, बढ़ जाए, तो फिर उससे नुकसान हमारे बच्चे का ही होगा। आज के इस ब्लॉग में मैं आपको बताने जा रही हूँ हमारा पहला नुस्खा, जो कि है लहसुन का। लहसुन लहसुन एक ऐसी चीज़ है जो कि हम कई तरह से बच्चों को दे सकते हैं। पहला तरीका जो है वो हम उस तरीके में हम लहसुन की कलियों की माला बनाकर बच्चों को पहना दें। तो जब बच्चा जो माला को पहनेगा तो उस लहसुन से जो गर्माहट निकलेगी वो उस बच्चे की छाती को टच करती रहेगी और उसकी छाती में जितना भी कफ और कोल्ड है, जितना भी ठंड है, वो धीरे धीरे करके निकलता रहेगा। अब जब वो कलियाँ सूखने लगे तब हमें चाहिए कि उन माला को चेंज करके दूसरी माला बनाकर हम उस बच्चे को पहना दें। अब दूसरा जो तरीका है वो है लहसुन को तवे पर भूनकर, लहसुन की कलियों को तवे पर रखकर उसको भूनना है और फिर उन कलियों को एक पोटली बनाकर हमारा बच्चा जहाँ पर लेटता है उसके तकिए के नीचे रख देना है। तो लहसुन की जो गर्माहट निकलेगी उससे बच्चे की जो कफ और कोल्ड है, जो भी ठंड है, वो धीरे धीरे करके निकलती रहेगी। तीसरा तरीका है लहसुन को हम जो हमारा जो मस्टर्ड ऑयल होता है उसमें हम उसको पेस्ट बनाकर डाल दें। थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल लें, उसमें हम लहसुन का पेस्ट बनाकर डाल दें और अजवाइन भी लें। अजवाइन और लहसुन को हम उस तेल में डालकर उस तेल को उबालें, बहुत उबालें। उबालने के बाद जब वो एकदम काला हो जाए वो भी हम उस तेल को छान कर अलग करके रख देंगे। और फिर रात को सोते टाइम जब जब बच्चा सोने वाला हो तब हम उस तेल को हल्का गुनगुना गर्म करके बच्चे के तलवे पे, हाथों पे, छाती पे, पीठ पे अच्छे से रगड़ कर मालिश करें और फिर मालिश करने के बाद तुरंत उसको कपड़ा पहना दें। पैर ढक दें, पैर पे मोजे पहना दें, हाथों पे ग्लव्स पहना दें ताकि हवा ना लगे। हवा लगने से ये जो तेल का जो भी लाभ होगा वो लाभ नहीं करेगा। और इस तरह से हम 2 या 3 दिन तक उसकी मालिश करें और फिर देखिएगा धीरे धीरे करके उसके अंदर जितनी भी कफ होगी, जितना भी ठंड होगा, वो निकलने लगेगा। अब जो दूसरा तरीका जो है वो है अजवाइन का। जैसा कि मैंने आपको बताया, लहसुन की कलियों को भूनकर उसकी पोटली बनाकर बच्चे के तकिए के नीचे रख दी, वैसे ही अजवाइन को तवे पर भूनकर उसकी पोटली बनाकर बच्चे के तकिए के नीचे रख दी, क्योंकि अजवाइन भी बहुत ही गर्माहट देता है। अब अजवाइन फिर जब भी गर्मी निकलेगी तो बच्चे के अंदर जो भी ठंड है वो धीरे धीरे करके निकलती जाएगी। अब हमारा तीसरा और आखिरी उपाय जो है वो है जायफल। जायफल जो है वो बहुत ही लाभदायक चीज़ है, जो ये हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने में हेल्प करता है, हमारे ब्लड सर्कुलेशन में हेल्प करता है, हमारे डाइजेशन में हेल्प करता है, हमारे स्किन के लिए लाभदायक है। लेकिन मेन प्रॉब्लम यही है कि जायफल जो है वो बहुत ज़्यादा गर्मी देता है, इसलिए हम बच्चों को जायफल की बहुत ही छोटी सी मात्रा, बहुत ही थोड़ी सी मात्रा देखें। आप समझ लीजिए, जब हम बच्चे को दवाई देते हैं, दवाई में जो 0.05 होता है, हम उतनी ही मात्रा जायफल की देंगे। हम क्या करेंगे, जायफल को पहले धोकर सिलवट्टे पर रखकर उसको अच्छे से घिस लेंगे। घिसने के बाद आप समझिए, जो हमारी जो चाय वाली चम्मच होती है, उस चम्मच का थोड़ा सा
इतना सा हम जायफल लेंगे और उसको दूध के साथ मिलाकर बच्चे को पिला देंगे। जायफल का जो टेस्ट है वो बहुत ही अजीब होता है, तो बच्चे को अच्छा नहीं लगेगा। तो हम जायफल पिलाने के बाद, उस चम्मच को पिलाने के बाद तुरंत हम उसको दूध या फिर पानी पिला देंगे, ताकि उसका जो टेस्ट है, मुंह का टेस्ट अच्छा हो जाए। एक और बात, जायफल आप जब भी दें तो दिन में सिर्फ एक बार दें, क्योंकि जायफल बहुत ही गर्माहट देने वाला होता है। इसलिए आप इसकी थोड़ी सी मात्रा 0.05 के, जो बच्चे का जो मेडिसिन का ड्रॉपर होता है, उस ड्रॉपर से आप 0.05 माप लें, उतना ही बच्चे को दें। और अगर आप रात को सोने से पहले दें तो बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, बच्चे को नींद भी बहुत अच्छी आएगी। आज के इस ब्लॉग में मैंने आपको जितनी भी रेमेडीज़ बताए हैं, आई थिंक वो सब हेल्पफुल होगा। और सब रेमेडीज़ को आपको एक साथ करने की ज़रूरत नहीं है, जो जब ज़रूरत पड़े आप तभी करें। आज का ये ब्लॉग मैं यहीं पर ख़त्म करती हूँ। और अगर आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलें। और कमेंट भी करें कि आपको मेरा ये ब्लॉग कैसा लग रहा है, कैसा लगा। और अगर इनके अलावा भी आपके पास कोई और कोई अलग होम रेमेडीज़ है जो कि मुझे नहीं पता, जो कि मैंने नहीं बताई है, तो फिर आप कमेंट डेफिनेटली करें। और मैं नया ब्लॉग लेकर दोबारा आऊँगी, बहुत ही जल्द आऊँगी। तब तक के लिए बाय।